बलगम वाली खांसी में बहुत फायदेमंद है अदरक। गले की खराश और दर्द दूर करती है अदरक। आइए जान लेते हैं अदरक का सेवन कैसे करें। आप सीधे तौर पर आधा इंच अदरक का टुकड़ा 1 चम्मच शहद के साथ खा सकते हो। इसके अलावा आप अदरक की चाय में शहद मिलाकर भी पी सकते हैं, या फिर 1 गिलास पानी में अदरक उबालकर उससे शहद मिलाकर पी सकते हैं। इससे बहुत आराम मिलेगा। और दूसरा टिप है अदरक और नींबू का रस का सेवन। बलगम वाली खांसी के लिए यह बहुत लाभकारी है। इसके लिए आपको गर्म पानी में अदरक उबालकर फिर उसमें 1 से 2 चम्मच नींबू का रस मिलाकर सेवन करना है। आप चाहे तो इसमें शहद भी मिला सकते हो। तीसरा टिप है अदरक और लेमन ग्रास का सेवन। फ्लू, सर्दी, खांसी और बलगम आदि से निपटने के लिए यह कॉम्बिनेशन बहुत फायदेमंद होता है। आप पानी में आधा इंच अदरक का टुकड़ा और लेमन ग्रास डालकर 3 से 4 मिनट तक उबालें। इसे छान लें और घूंट घूंट कर पिए। आप चाहे तो इसमें मीठे के लिए शहद भी मिला सकते हो। तो दोस्तों, आज की वीडियो आपको कैसी लगी? अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।